देखो, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका में इस फल को कॉन्स्टिपेशन फ्रूट बोलकर काफी महंगे दामों में बेचा जाता है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि यही फल भारत में उगता है और अक्सर लोग इसे नजरअंदाज कर देते हैं। इसका नाम अमलतास है। हम लोग इस कब्ज दूर करने वाले फल को छोड़कर अंग्रेजी दवाइयों के पीछे भागते रहते हैं। आपको बता दें, आयुर्वेद में इसे एक शक्तिशाली औषधि माना जाता है। इसकी फलियों के अंदर मौजूद गुदा प्राकृतिक रूप से पेट साफ करने में मदद करता है और कब्ज जैसी समस्याओं में राहत देता है। इतना ही नहीं, यह बवासीर, सूजन और जोड़ों के दर्द में भी काफी। देखो, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका में इस फल को कॉन्स्टिपेशन फ्रूट बोलकर काफी महंगे दामों में बेचा जाता है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि यही फल भारत में उगता है और अक्सर लोग इसे नजरअंदाज कर देते हैं। इसका